हमने ये 2 चम्मच पिघला हुआ देसी घी लिया और उसमें 1 बड़ा चम्मच हमने बेसन का डाला है और इसको जल्दी जल्दी हमने भूनना है। जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, लाइट ब्राउन हो जाएगा और ये जब अच्छी खुशबू छोड़ने लगे, घी छोड़ने लगे, थोड़ा सा लाइट ब्राउन कलर का हो जाए, तो इसके अंदर हमने जल्दी से दूध डाल देना है। हम ये बेसन का सीरा बना रहे हैं। जब आपको सर्दी जुकाम हो और भूख भी लगी हो और कुछ खाने का मन ना कर रहा हो तो आप ये ले सकते हैं। बहुत पौष्टिक है। इससे आपका ठंड भी दूर होती है, जुकाम भी दूर होता है, बुखार भी दूर होता है और खाने पीने का कुछ मन ना हो तो ये आपको बहुत टेस्टी लगेगा, अच्छा लगेगा, गुणकारी है और अपना वात पित्त कफ से हमारी रक्षा करता है। सेफ्टी के लिए बहुत अच्छा है, हमारी सेफ्टी के लिए। जैसे आजकल वायरल बुखार फैल रहा है तो उसमें आप ये ले सकते हैं। तो हमने 2 चम्मच देसी घी में 1 बड़ा चम्मच बेसन का भुना और उसमें हमने 1 गिलास बड़ा कप दूध का डाला। अब हम गैस की फ्लेम थोड़े तेज़ कर रहे हैं। ये हमने थोड़ा लो मीडियम पे, हमने लो पे चलाया था, भुना था, लेकिन अब हम इसको फुल फ्लेम पे हम इसको उबाल रहे हैं। और उबालते समय इसमें हम 1 चम्मच गुड़ का डाल रहे हैं भरा हुआ। इसमें हम चीनी नहीं डाल रहे हैं। और थोड़ा सा हमने कटा हुआ बादाम डाल दिया है और इसको उबाल रहे हैं। और उबलने के बाद ये बहुत ही टेस्टी, पीने लायक, स्वादिष्ट, सुगंधित दूध बन जाएगा। इसको बेसन का सीरा भी कहते हैं। और आप बनाइए, पीजिए और हमें बताइए आपको कैसा लगा।